ये पक्षी अपने छुरे जैसे पंजों से किसी भी जानवर को चीर फाड़ सकता है। ये पक्षी का नाम है कैसोबरी। इसे इस दुनिया के सबसे खतरनाक पक्षियों में से एक माना जाता है, क्योंकि ये हमला करने पर गंभीर चोट पहुंचा सकता है। ये उड़ नहीं सकते, इसके बावजूद ये 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से दौड़ सकता है और 1.5 मीटर तक ऊंचा कूद सकता है। ये आमतौर पर इंसानों से दूर रहना पसंद करता है, लेकिन यदि इसे खतरा महसूस होता है या इसे छेड़ा जाता है तो ये बेहद आक्रामक हो जाता है और अपने घातक पंजों से हमला कर सकता है। ये मुख्य रूप से ऑस्ट्रेलिया और